One second, I'll just take off. So first of all, big, big congratulations. You are getting a huge response from your fans. More than 26 million views on a YouTube channel. So how is the response you are getting? First of all, like to know from your fans, from your industries. So, as you know, the song has crossed 27 million views. And मुझे तो यकीन नहीं होता है कभी-कभी कि इतने जल्दी-जल्दी views कैसे होते हैं. You know, 27 million views is a lot of views. एक टाइम था जब हम लोग ने बाकी बातें रिलीज़ किया था बाकी बातें पीने बाद जो इतना बड़ा हिट हुआ था इवन एट दैट टाइम इट रीच्ड 1 मिलियन व्यूज़ इन लाइक सम 2 वीक्स तो अभी 3 दिन में 15 मिलियन व्यूज़ हो गया था आया ना तो सो आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट द रिस्पॉन्स इंडस्ट्री से भी इतना सपोर्ट मिला है मुझे कि सलमान खान भाई ने भी ट्वीट किया है ही वॉज सो हैप्पी विद द सॉन्ग ही टोल्ड मी ही लव्ड द सॉन्ग उन्होंने तो इंस्टाग्राम पे भी फेसबुक पे भी शेयर किया था गाना So I'm very excited about that. From all corners of the industry, I've got a lot of support. Lots of film actors have tweeted about it, and everybody's loving the song. So what was your first feeling when you have seen or you have heard that Salman Khan have posted your in Instagram and social media? No, I couldn't believe it. It was like a dream come true for me. I'm a big fan of Salman Bhai. He's been very supportive of the song. He loves the song. That's why he supported it. He's got such a big heart, as everybody knows. उनका दिल तो इतना बड़ा है ही और जब भी support करते हैं तो full all out support करते हैं. तो I'm very happy to have his support. I couldn't believe it when I first heard that he had shared the song. I couldn't believe it. I was shocked and I was very very happy. And I still can't believe it actually. कि सलमान भाई ने मेरा गाना tweet किया है. I mean he's the biggest star in the country, you know. Okay, so how was your experience working with Momina? Because it's a sensation in Pakistan industry. Right. No, she was very good. I think that she was the right choice for the song. She is, of course, a star in Pakistan and people are starting to know her in India as well. So, unka pehla gana hai. Actually, she's never done a single before this. Unhone sirf Coke Studio ka gana kiya tha aur ek picture mein gana tha unka, ek villain mein. So, it's her first debut pop single. So, I'm very happy that we could do that together. ओके आपके एक थॉट जानना चाहूँगा मैं क्या रिसेंटली हमारे देखा जाए कि पाकिस्तान को बैन किया गया है सिंगर्स लोगों को ये भी कहा जाता है कि म्यूजिक की कोई बाउंड्री नहीं होती सो व्हाट डू यू थिंक क्योंकि आपने अब भी कोलैबोरेट किया है उनके साथ सो आप उनके ऊपर आपका क्या थॉट है तो मुझे ऑब्वियसली लगता है कि म्यूजिक के लिए कोई बाउंड्री नहीं रहना चाहिए लेकिन वो कह के मैं कहना चाहता हूँ कि जो भी इंडियन गवर्नमेंट करती है मैं फुली सपोर्ट करता हूँ उनको क्योंकि ऐसे तो नहीं है कि कुछ अलता बलता करेंगे उन लोग दे आर डूइंग इट बिकॉज फॉर अ रीज़न देर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट द पाकिस्तान गवर्नमेंट हैज़ डन दैट द इंडियन गवर्नमेंट हैज़ जस्ट रिस्पॉन्डेड टू सो आई फील लाइक इट्स नॉट रॉन्ग फॉर देम टू डू आई एम अ वेरी प्राउड इंडियन आई सपोर्ट इंडिया कम्प्लीटली लेकिन दैट बींग सेड द पाकिस्तानी सिटीजन आर नॉट टू बी ब्लेम्ड फॉर दैट सो मोमिना इज़ अ रेगुलर पाकिस्तानी सिटीजन सो दे शुड नॉट बी बैंड आई थिंक दैट आर्ट शुड ट्रांसेंड पॉलिटिक्स But that being said, I do believe that the Indian government is right in doing whatever they're doing because at the end of the day, they are responding to wrongs committed by Pakistan. So as an Indian, I support the Indian government completely. Okay, you have immense number of followers in YouTube or Twitter. So have you got any unique comment from your friends which will be memorable or which will be with you from lifetime? यार मुझे इतने सारे कमेंट्स मिलते हैं गानों के ऊपर कि कुछ ना कुछ तो आते रहता है एंड एवरी कमेंट इज़ मोर शॉकिंग देन द लास्ट इतने सारे कमेंट्स आए हैं अच्छे आए हैं बुरे आए हैं मुझे एक्चुअली सबसे फ़नी वाले याद रहते हैं मुझे याद है कि मैंने जब भी पहला गाना रिलीज़ किया था बाकी बातें पीने पर तो वो टाइम पर मैं तो आई वॉज नॉट रिकग्नाइज्ड एट ऑल कोई मुझे जानता नहीं था और मेरे 2-3 गाने आए थे फिल्मों में लेकिन माई रिकग्निशन हैड नॉट कम एट दैट टाइम तो मैंने भी बाकी बातें पीने के बाद रिलीज़ की थी वो टाइम पे एक बंदे ने मेरा फर्स्ट नेगेटिव कमेंट मुझे याद है उस टाइम का कि व्हाट वाज इट ही सेड दैट हु इज दिस गाय हिज फेस लुक्स लाइक अ बनाना आई विल नेवर फॉरगेट दैट कमेंट बिकॉज इट माय फर्स्ट नेगेटिव कमेंट एंड वो भी 3 दिन गाने के 3 दिन रिलीज होने के बाद आया था फर्स्ट नेगेटिव कमेंट तो आई वाज लाफिंग बिकॉज आई नेवर थॉट दैट सच अ कमेंट वुड कम एंड अभी तक मुझे याद है वो कमेंट बिकॉज इट माय फर्स्ट नेगेटिव कमेंट There have been a lot of positive comments. I think there are a lot of good comments as well. कि लोग मुझे कहते रहते हैं कि आपको एक डांस वीडियो बनाना चाहिए
which I am working towards. I'm a very bad dancer, everybody knows that. Lekin, I'm going to be a great dancer one day, and I want people to know that one day, very, very soon, in the next 6 months to 1 year, I'm going to release a very good dance video where I'll be dancing in it. And logon ne mujhe bahut sare tips diye hain ki kaise better dancer banne ke liye, ye karne ke liye, wo karne. So I always look at feedback, I always look at how to improve as an artist. I'm a trained actor, I'm a trained singer, but I've never trained in dancing, so I'm starting to train in dancing now. ओके आपने बॉलीवुड में अपना डेब्यू फ्रॉम अ मूवी कॉल गो वॉक ऑन खून चूस ले उसके बाद ऐसा कोई आपको विश है कि किसी आर्टिस्ट के आपको प्लेबैक सिंगिंग करना है यार एज यू नो आई एम एन एक्टर आई एम कमिंग इन अ फिल्म राइट नाउ तो मेरी एक ही ख्वाहिश है कि मैं खुद के पिक्चर में खुद के गाने गाऊँ दैट बींग सेड द फिल्म दैट आई एम एक्टिंग इन मैंने गाना नहीं गाया है उसमें आई एम एक्चुअली मिमिकिंग समवन एल्सेस वॉइस तो वो बहुत अजीब था मेरे लिए क्योंकि एज अ सिंगर मैं एक्टिंग कर रहा हूँ और मेरी आवाज़ नहीं है तो वो बहुत थोड़ा मुझे स्ट्रेंज लगा पहली बार कर रहा था तो somebody else has sung that song and I'm मेरे ऊपर पिक्चराइज हुआ तो मुझे थोड़ा अजीब लगा लेकिन आई थिंक इट्स अ न्यू एक्सपीरियंस आई एम ओपन टू इट एंड आई वुड लव टू सिंग मोर सॉन्ग्स फॉर बॉलीवुड ओके यू हैव डेब्यू इन एक्टिंग आल्सो सो वुड यू लाइक टू वर्क विद एनी आर्टिस्ट लाइक शाहरुख और रणवीर आई थिंक ऑल द एनी फेवरेट ऑफ योर्स I really like Ranveer Singh. I think he's a very good actor. I like Ranbir Kapoor. He's a fantastic actor as well. I would rather work with the female actors. So definitely Deepika. I think Deepika is beautiful. She's been my first choice for the longest time. Alia Bhatt is amazing. I would love to work with her. Then even Shraddha Kapoor, I think she's great as well. So a lot of actors I would like to work with. ओके लास्ट टू क्वेश्चंस जैसे कि आपने कहा कि योर फेवरेट एक्टर्स आर आलिया दीपिका है ना उन्होंने भी इंडस्ट्री में गाना शुरू कर दिया है कि बहुत से आर्टिस्ट का बट ये भी मानना है कि आर्टिस्ट को अपने एक्टिंग में ही स्टिक रहना चाहिए सिंगिंग इंडस्ट्री में नहीं आना चाहिए तो एज अ आप इंडस्ट्री पार्ट बिकॉज यू आर ऑल्सो सिंगर एंड नाउ यू आर ऑल्सो एक्टिंग सो व्हाट्स योर थॉट ऑन इट आई थिंक दैट ऐसे कोई चीज़ नहीं है कि हाँ अगर एक्टर हो तो अगर आप एक्टर हो तो एक्टर ही रहना चाहिए ऐसी कोई बात नहीं है मुझे लगता है कि अगर आप एक्टिंग कर सकते हैं और गा भी सकते हैं क्यों रोकना चाहिए उनको उनको गाने देना चाहिए बिकॉज आई थिंक दैट समटाइम्स दी सिंगर्स आर एक्टर्स आर वेरी गुड सिंगर्स जैसे श्रद्धा कपूर और मैं साथ में जाते थे ट्रेनिंग करने के लिए वी वो वी हैड द सेम गुरुजी तो हम लोग दोनों साथ में यहाँ से निकल के बोरीवली जाते थे प्रैक्टिस करने के लिए और मुझे पता है वो शी इज़ अ ट्रेंड क्लासिकल सिंगर सो आई नो दैट शी इज़ ऑल्सो ट्रेंड वाई वुड यू स्टॉप फ्रॉम सिंगिंग तो आई डोंट हैव एनी प्रॉब्लम विथ एक्टर्स बींग सिंगर्स लेकिन मेरा एक प्रॉब्लम है कि नॉन फिल्म गानों में जो सिंगर है उसको एक्टर के साथ रिप्लेस मत करो क्योंकि वो फिल्म के का हिस्सा नहीं है तो उसमें म्यूजिशियन को एक्सपोजर मिलना चाहिए मैंने बहुत देखा है कि कोई कोई लेबल्स करते हैं बड़े गाने बनाते हैं अच्छे गाने बनाते हैं नॉन फिल्म वाले और वो गानों में सिंगर को फीचर नहीं करते नॉन फिल्म गानों में वी शुड डेफिनेटली फीचर द सिंगर अगर एक्टर रखना है तो स्टोरी में मतलब ऐसे स्क्रिप्ट बनाइए कि दोनों हो सकते हैं लेकिन डेफिनेटली द सिंगर शुड बी देयर इन दोज वीडियोस ओके लास्टली वुड यू लाइक टू शेयर योर अपकमिंग प्रोजेक्ट बिकॉज़ यू सून विल बी डेब्यूइंग इन एक्टिंग अब ये एक महीने बाद पूछ लेना ऑफिस और अदर देन दैट एली एल्बम आई हैव अ सॉन्ग कमिंग आउट इन सितंबर इट्स अ सोलो सॉन्ग मैं नाम तो नहीं बोलूंगा अभी लेकिन कोलैबोरेशन नहीं है नेक्स्ट सॉन्ग इज अ सोलो सॉन्ग इन सितंबर सेकंड वीक आई थिंक वी आर रिलीजिंग द सॉन्ग और बिसाइड दैट आई एम ऑल्सो डूइंग सम स्टफ फॉर बॉलीवुड में मुझे अभी पता चला है कि मेरा एक जो गाना जो अभी रिलीज हुआ है नॉन फिल्म वो फिल्म में चला गया तो दैट विल ऑल्सो रिलीज बाई द एंड ऑफ द ईयर ओके लास्टली एनी मैसेज फॉर योर फैंस आई थैंक यू फॉर द सपोर्ट आपके बिना तो मैं कुछ नहीं हूँ और प्लीज़ मेरे गाने सुनते रहिए शेयर करते रहिए और नॉन फिल्म म्यूजिक सीन को सपोर्ट कीजिए थैंक यू सर थैंक यू सो मच थैंक यू